बुखार क्यों होता है? क्या आप लोगों को पता है ये जो बुखार होता है ये कोई बीमारी नहीं होती बल्कि एक अलामत होती है। इसका मतलब ये होता है कि आपके जिस्म में कोई मसला चल रहा है जिसकी वजह से बुखार हो रहा है। अब ये बुखार होता क्या है? बेसिकली आपके जिस्म का टेम्परेचर वो सेट होता है 37.7 सेंटीग्रेड पे। अगर इससे ज्यादा अगर 37.7 सेंटीग्रेड से जिस्म का टेम्परेचर ज्यादा हो जाए तो हम कहते हैं कि बुखार हो गया है पेशेंट को। तो सबसे बड़ी वजह इन्फेक्शन है। कहीं ना कहीं आपके जिस्म में इन्फेक्शन चल रहा है, कोई मसला चल रहा है जिसकी वजह से जरासीम ने आपके जिस्म पे अटैक कर दिया है। हो सकता है आपका गला खराब हो सकता है आपका कान खराब हो सकता है आपका पेट खराब हो, आपके हाथों पाँव कहीं पे भी कोई मसला चल रहा है, जरासीम ने अटैक कर दिया है जिसकी वजह से बुखार हो रहा है। होता ये है कि जब कोई जरासीम अटैक करता है तो आपका जिस्म जो है बॉडी का टेम्परेचर बढ़ा देता है उस जरासीम को मारने के लिए, और जिसकी वजह से आपको बुखार हो जाता है। बेसिकली आपका जो जिस्म है आपको प्रोटेक्ट कर रहा होता है बुखार के जरिए दर्जा हरारत बढ़ा के, ताकि वो जरासीम मर जाएं, उनकी तादाद में इजाफा ना हो, वो ग्रो ना कर सके, और इस तरह जरासीम कम होना शुरू हो जाते हैं और आपका जो जिस्म है वो बीमारियों से महफूज रहता है। जिस्म का टेम्परेचर ज्यादा होने के, बुखार होने के और भी कुछ कंडीशंस होती हैं, जैसा कि कोई क्रोनिक इन्फ्लामेटरी डिजीज चल रही हो जिसकी वजह से जिस्म में सोजिश चल रही हो। मिसाल के तौर पे आर्थराइटिस, घुटनों और या जोड़ों का मसला जिसमें जोड़ों की सोजिश हो जाती है जिसकी वजह से जिस्म का टेम्परेचर मरीज का ज्यादा रहता है, तो जोड़ों की सोजिश की वजह से भी मरीज को बुखार रहता है। तो इसलिए जब भी आप डॉक्टर के पास जाएं तो डॉक्टर से एक सवाल जरूर पूछें कि डॉक्टर साहब मुझे बुखार किस वजह से हुआ है, क्योंकि डॉक्टर ही बता सकता है कि आपको बुखार किस वजह से हुआ है। अगर आप बुखार की दवाई लेंगे तो वो अपने आप भी आप ले सकते हैं, अपने तौर पे भी ले सकते हैं। पैनाडोल गोली का हर बंदे को पता है कि ये बुखार के लिए इस्तेमाल होती है, लेकिन उससे फायदा ये होगा कि आपका बुखार थोड़ी देर के लिए ठीक हो जाएगा, फिर दोबारा हो जाएगा। जब तक डॉक्टर आपके बुखार की वजह को दुरुस्त नहीं करेगा, उसको नहीं पकड़ेगा, आपका बुखार ठीक नहीं होगा।